हेलो गाइस, इस चैनल पे ये मेरी पहली वीडियो होने वाली है। तो मैं सोच रहा था इस चैनल की शुरुआत हम कुछ अच्छे काम से चालू करते हैं। तो गर्मी और धूप कितनी तेज पड़ रही है, तो हम कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करने वाले। गिलहरियों और चिड़ियाओं के लिए पानी और खाना रखने वाले हैं अपने डिब्बे। हम इस डिब्बे को काट के चिड़ियाओं को पानी रखने वाला बनाने वाले। चलिए काटने से डब्बों को हमने काट के दूसरा है इनमें। चलिए अब पानी भरते हैं break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great.